ये ओह, इसका पिछवाड़ा देख यार। भाई साहब क्राउड चेक करो, भाई क्राउड चेक करो एक बार देखिए। So hello guys, welcome to new vlog. So today हम लोग जा रहे हैं संडे राइड पे रेडिसन होटल के पीछे G20। So आज कम लोग हैं क्योंकि ज़्यादातर लोग वहीं मिलेंगे, कुछ लोग आ रहे हैं, ऑन द वे है और अभी टाइम हो गया है 6 बजने वाले हैं। सेगमेंट में आज 3 ही बाइक हैं जो कि रेगुलर आती हैं। फर्स्ट मेरी बाइक, सेकंड हमारे रोनी भाई की बाइक और दूसरी गैमला भाई की बाइक आ चुकी है। और इनका हेलमेट चेक करो भाई से नीचे कर। और भाई ने भी न्यू हेलमेट बाय किया था, आपको बताया था, दिखाया था। मेरा भी बिल्कुल न्यू है, 1 साल पुराना। सो गाइस मिलते हैं आगे राइड पे और फुल व्यू का एंजॉय करना, देखना और लाइक सब्सक्राइब शेयर ठोक दीजिए। बाकी मिलते हैं भाई। सेकंड के साथ चले गए, जैसे चले लाइन के साथ ही। और ये करा लीन भाई, ये भाई आराम से आराम से आराम से मोबाइल से भाई साहब भाई इस बंदे का लीन रहा है परफेक्ट भाई। अरे भाई खतरनाक खतरनाक भाई साहब, खतरनाक। अरे पावर तो है ही, बच गए ये। यार स्पोर्टेड इन G20 भाई साहब, जो लुक है भाई यहाँ का। So guys, what is up? So we are here in Radisson Hotel front of, or there is a use of bikes. So first of all you check it the SP, then Halter, then why there is a use of Argon bikes. भाई साहब क्राउड चेक करो, भाई क्राउड चेक करो एक बार देखिए। तो ये Aprilia 457, then KTM। बहुत अच्छे, एक बार इसका लुक देखो भाई साहब। KTM R15M जीनो से रूप चेक करो भाई, एक क्या तो पूरा टेंशन आ गए अपने घास मित्र जो आते तितर। क्या हाल है भाई? जुगल गेमिंग को सब्सक्राइब कर दो गाइस। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, भाई ओ भाई भाई मुझे मत दिखाओ भाई, मैं छुपा था इस बार, मैंने देखना चाह रहा। अरे भाई यार कोई डायलॉग नहीं है, माँ एक बार दिला दे बस। भाई जो पीस है भाई, ओह इसका पिछवाड़ा देख यार। भाई साहब वही बंदे ने लीनिंग देख कहाँ तक कर रखी है, लीनिंग देख कहाँ तक कर रखी है, देख इस एंगल तक लीनिंग कर रखी है।
गोल्डन चैन ऊपर से भाई साहब। अटेंशन सीकर बाइक, द नाइट राइडर भाई साहब, द दैट डजंट scares me सॉरी भाई साहब। चेक करो भाई, चेक करो भाई, चेक करो, चेक करो। भाई साहब, भाई साहब, भाई पूरे एस्थेटिक लुक में कछिया गेली गाइस, कछिया गेली भाई साहब। भाई साहब वो इसको वो घूम रहे हैं, इतना वाइब्रेशन है कि भाई इसका। Aprilia 4x7 in the house। भाई बाइकों का नाम जैसे याद हो गए जैसे हमारी ही है। और अभी सुबह के 7 बज रहे हैं भाई। ये वो लड़के हैं जो ऑफिस टाइम में 10-10 बजे तक नहीं उठते और राइडिंग वाले दिन 5 बजे। भाई ये क्रेज होता है। अगर आप लोगों को भी ज्वाइन करना है, ये रहा रेडिसन होटल, इसके बैक साइड पे G20। तो गाइस कैसा लगा ब्लॉग प्लीज कमेंट में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, दबा के शेयर कर दीजिए और ऐसे वीडियो का इसको सपोर्ट करने के लिए फॉलो करिए मुझे इंस्टाग्राम पे, जहाँ पे मैं रेगुलर वीडियो डालता रहता हूँ, शॉर्ट्स डालता हूँ, रील्स डालता हूँ, अलग प्लेटफॉर्म पे चेक कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं किसी अगले वीडियो में और इसका पार्ट 2 भी आएगा जब हम अभी जाएंगे क्या कहते हैं रावली हिल्स के लिए, वहां पर भी सिनेमैटिक शूट करने जा रहे हैं। सो आपको मिलेंगे वहां पर नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब और बाय।